क्या होगा किसी साबुन को हम माइक्रोवेव में रख दें, तो उस साबुन का क्या हाल होगा, आइए देखते हैं। तो यहाँ पर हमने एक डव साबुन ले लिया है, चलिए इसे माइक्रोवेव में रखते हैं। और यहाँ पर हमें 2 मिनट वेट करना पड़ेगा। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दो, लगे हाँ तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। अगर आप भी लाइक एंड सब्सक्राइब करते हो तो आपको भी बीच रास्ते में पड़ा हुआ फोन मिल सकता है, जिससे आप मेरा चैनल AIF Fact 91 को सब्सक्राइब कर लेना। 2000 years later. यहाँ पर 2 मिनट कंप्लीट हो चुका है। अब आ रही है माइक्रोवेव को खोलने की। ये क्या है, यहाँ पर हमारा डव साबुन तो क्रीम बन चुका है। लाइक एंड सब्सक्राइब करके जाना, शायद आपको भी मिल जाए।